चलिए जानते हैं हिचकी क्यों आती है। हमारे सीने और पेट के बीच एक मांसपेशी होती है डायफ्राम। इसका काम है सांस लेने में मदद करना। हिचकी तब आती है जब डायफ्राम अचानक सिकुड़ता है। डायफ्राम में अचानक झटका या ऐंठन आ जाता है। इसके कारण फेफड़ों में हवा तेज़ी से जाती है। स्वर यंत्र अचानक बंद हो जाता है। हवा तेज़ी से ऊपर जाती है और गले में आवाज़ की झिल्ली बंद हो जाती है। इससे हिक जैसी आवाज़ आती है। इसे ही हिचकी कहते हैं। हिचकी आने के कारण जल्दी जल्दी खाना खाना या ठंडी चीज़ें खाना, बहुत ज़ोर से हंसना या गुस्सा होना, इसी तरह से डरना या पेट फूलना हिचकी आने के कारण है। अब हिचकी कैसे दूर हो? पानी हम धीरे धीरे पिएं और नींबू चूस लें। इसी तरह से सांस थोड़ी देर रोक के रखें, अपना ध्यान भटकाएं, इससे हिचकी रुक जाती है।